गाइस अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसके अंदर हमारी कॉलोनी में केज के अंदर बहुत अच्छी ब्रीडिंग चल रही थी, तो वो मैंने आपको दिखाई थी। मैंने सोचा क्यों ना वो बच्चे कितने बड़े हो गए आज आपको चलकर दिखाऊं। पर जैसे ही मैं छत पर पहुंचा तो रात में हमारे भोपाल के अंदर अभी 2-3 दिन से पता नहीं दोस्तों मौसम कैसा हो रहा है, बारिश के कारण पूरी कॉलोनी में पानी भरा गया, जिसे क्लीन करने में मुझे 1 घंटा लगा। उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना आपको फटाफट से वो छोटे छोटे बच्चे दिखाऊं। पर ये क्या दोस्तों, ये बच्चे तो बड़े हो चुके हैं और मटकी के ऊपर बैठे हुए हैं और कुछ बच्चे इनके साथ ही साथ मटकी के अंदर भी बैठे हुए हैं। अगली मटकी में दोस्तों हमने देखा तो एक बच्चा ये देखिए अंदर कूद गया है मटकी के, और दोनों ही बच्चे कितने खूबसूरत और बहुत ही जबरदस्त कलर के अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं।